Subscribe and hit the bell icon to never miss an update from E-Times TV. Hello, Eksha. Welcome to E-Times TV. How are you? I'm great. Thank you so much for inviting me. Thank you so much. It's such an honor for me to, you know, share my emotions, my feelings, my experience, my struggle, everything. Thank you so much. Yeah. So, Eksha, tell me what made you take part in a contest where beauty is concerned and, you know, modeling it is concerned. Did you always aspire to be a model? So, how has been this journey from a cop to a model? So, okay, when I was a kid, as we all know that, you know, hamara jo bhi ambition, jo bhi passion, jo bhi whatever, you know, aim wagera, फ्लक्चुएट होता ही रहता था तो मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही होता था तो आई वॉज लाइक ओके बचपन में आई वॉज अ बॉक्सर एज आई मेंशन्ड बिफोर सो आई वॉज अ बॉक्सर तो उस टाइम यू नो मैं पूरा स्पोर्ट्स पर्सन थी एकदम सा आई वॉज वेरी फोकस्ड इन इट बट क्योंकि यहाँ पे जहाँ पे मैं आई एम बॉर्न यहाँ पे स्पोर्ट्स को ज्यादा गाली देता है लोग ज्यादा फोकस रहते स्पोर्ट्स पे तो मुझे पता भी नहीं था कि मेरा यू नो गांव में बॉक्सिंग क्लासेस है सो मैं ऐसे ही गई थी ऐसे ही तो मुझे मैंने अपने क्लास 12 तक जब तक मैं यहीं पर थी तो अपना मैंने अपना बॉक्सिंग करियर आगे लेके गई और बॉक्सिंग गेम आगे लेके गई और जब मैं कॉलेज पे थी तब मुझे यू नो फ्रेंड्स के थ्रू ऐसा उन लोगों ने मुझे ऐसा कहा कि तुम इस बार 2018 मिस सिक्किम में पार्टिसिपेट कर लो तो मैंने कहा तो फिर ठीक है लेट्स ट्राई ऑब्वियसली सबको पता है सबको अच्छा लगता है वो ग्लैमरस वो नेम एंड फ्रेम है ना सबको अच्छा लगता है तो ऐसे ही मैं भी ऐसे बचपन से यू नो आई वाज वेरी मच इनटू इट सो वहां से मेरा स्टार्ट हुआ था तो आई वाज लाइक ओके ठीक है चलो लेट्स गिव अ ट्राई मैंने सोचा ओके फाइन लेट्स गिव अ ट्राई तो मैं गई उस टाइम पे तो आई कुडंट विन मैं सिर्फ टॉप 10 तक पहुंची थी बट दैट वाज द टर्निंग पॉइंट ऑफ माय लाइफ वेयर आई फेल्ट दैट यू नो इक्षा यस यू लव दिस थिंग यू आर मेड फॉर दिस एंड यू वांट टू डू समथिंग इन दिस फील्ड तो मुझे ऐसा फील हुआ So, you tell me, there's so much buzz about you on social media. A lot of people are talking about your journey and, you know, from a cop to a model. How does it feel suddenly to be a, you know, from a cop now to be a social media sensation? Oh, God. I never expected this. When I gave my audition for MTV Supermodel of the Year, I never ever thought that, like, you know, I'll be shortlisted. I'll be one of the contestants of Supermodel. And I was like, okay, fine. I got shortlisted. Fine. I accepted that thing. And I was like, and I never expected this kind of support, love and response from all over India. I just thought like, okay, fine. Sikkim mein thoda recognize karenge. Lekin all over India meant, oh God, that's such a wonderful thing, you know. It gives me goosebumps. It encourages me more. And not only me, but all the people out there, and especially young teenagers, they text me every time, they DM me. They even got my number. I don't know where from where they got my number, but they called me and they said that, Didi, I want to be like you. Oh, but that literally touched my heart, you know? Someone wants to be like me. Never ever expected like this. So I never expected that I'll be this kind of people will notice me. I'm very happy that, you know, people came to know me. People got to know me that though I'm a cop, but I never left my dream. I never left it behind it. I carry it with me. I, you know, whatever I did, like whatever I did, it was so much frustrating when I was in training sessions, when I was in sports person, when I was a sports person, you have to struggle for it. Without hard work, you won't get anything. So, उस वक्त से मुझे ऐसा लग रहा था कि मुझे शायद नहीं होगा ऐसे लोग मुझे एक दो बार ही पहचानेंगे
लेकिन यहाँ तो सब लोग इतना प्यार दे रहे हैं मुझे, कमेंट सेक्शन में मैं देखती रहती हूँ कि सब लोग मुझे इतना पसंद करते हैं, तो इतना खुश लगता है कि इतना छोटे से शहर से, यू नो शहर भी नहीं गांव से, इतना छोटे से गांव से अभी निकल कर सब पहचानते हैं, वो भी आनंद सर ने भी ट्वीट किया था, अनुपम सर ने भी ट्वीट किया था, तो इट वाज लाइक ओ गॉड, मैं आपको एक्सप्रेस पता नहीं मैं कैसे एक्सप्रेस करूंगी ये सब, लेकिन इट्स अ ड्रीमी वर्ल्ड फॉर मी अभी, इट्स अ ड्रीमी वर्ल्ड फॉर मी. And Eksha, when you decided, you know, you have to participate in a contest, how supporting was your department? Because you are a cop, you know, aapke apne guidelines hote hain, restrictions hote hain, duty norms hote hain, you know, which you can't break. So how supportive was your department and what were the obstacles you had to face? So, जब मैं स्कूल पे थी, लाइक आई स्टिल रिमेम्बर कि एमटीवी पे एक रियलिटी शो आता था रिलेटेड टू मॉडलिंग फिल्म, सो तब से मुझे यू नो आई ऑलवेज वांटेड कास्ट में भी इस शो पे हुई होती तो मैं ऐसे करती, यू नो ऐसा टास्क होते तो मैं ऐसे परफॉर्म करती, ऐसा फील होता था, तो तब से कहीं ना कहीं था, लेकिन इतना सीरियसली नहीं लिया था कि मैं सच में जाऊंगी. तो जैसे मैंने बताया 2018 से मुझे थोड़ा थोड़ा आइडिया होने लगा कि इस फील्ड में ऐसा करना चाहिए ऐसा, तो तब से मुझे पता चला कि हाँ इस चैनल पे जाना चाहिए, इस ट्रैक पे जाना चाहिए. तो मैं अपनी माँ को भी कहती थी कि यू नो एक बार तुम मुझे इस शो पे देखोगी, तो मेरे माँ ऐसे मजाक पे हाँ देखेंगे बोलते थे. सो ऐसा मैंने तब से सोचा था, लेकिन इतना सीरियस नहीं थी. तो जब मैं मॉडलिंग फिल्म पे आई तब से मैं थोड़ा सा हाँ मुझे जाना है, सीरियसनेस आया. सो ऑब्स्टेकल्स तो हर एक सबके लाइफ में होते हैं, तो मेरा पता नहीं सबका मेरा थोड़ा सा ज्यादा था. आई गेस आई वॉज चेजिंग माई ड्रीम, माई पैशन. सो बीच में मैंने सिक्किम पे ही थी, 2018 का टाइम था वो, तो मुझे भी नहीं पता था, मेरे डैड को पता चला कि यहाँ पे सिक्किम पुलिस का रिक्रूटमेंट आया है. तो मेरे डैड ने कहा कि चलो तुम भी ट्राई करो, एंड आई वाज नॉट इंटरेस्टेड क्योंकि मैं उस ग्लैमर फील्ड पे जा रही थी, तो मुझे पता भी नहीं था. तो मेरे डैड ने कहा कि चलो, क्योंकि सिक्किम पे गवर्नमेंट जॉब आई टोल्ड यू दैट बहुत वैल्यू करता है अभी, तो ऊपर से आई एम द ओनली वन हु इज अर्निंग, हु इज एम्प्लॉयड. सो आई वाज लाइक ओके फाइन, चलो जाती है. स्पोर्ट्स फिजिकल, पहला हमारा फिजिकल टास्क होता था, तो आई वेंट एंड माय डैड वाज श्योर दैट यू नो मेरा बेटी कर लेगी, क्योंकि फिजिकली आई वाज फिट एंड आई वाज कॉन्फिडेंट एंड इवन माय डैड वाज कॉन्फिडेंट. सो मेरा अच्छे से गया, अच्छे से सब में एक्सीलेंट आया मेरा, यू नो हाई जंप से लेके लॉन्ग रन, शॉर्ट रनिंग सब एक्सीलेंट आया था. तो उसके बाद हमारा था रिटन एग्जाम्स, यू नो, एंड तब भी आई वाज लाइक आई वाज नॉट सीरियस अबाउट दिस जॉब. तो मेरे डैड ने कहा नहीं तुम करो, तुम पढ़ो पढ़ो ऐसा ऐसा कहा. तो मैंने थोड़ा थोड़ा आई स्टडीड, तो मैंने ऐसा ऐसा करके सब क्लियर होते चला गया. मैं तो आई वाज शॉक्ड, अरे इक्षा तुम ये क्या कर, एंड आई वाज सो हैप्पी एंड आई वाज यू नो इट वाज अनबिलीवेबल, क्योंकि एक ही दिस इज माय फर्स्ट ट्राई फॉर यू नो एनी काइंड ऑफ जॉब. So your first try, first attempt pe sab clear hote ja raha tha and everyone was so impressed, everyone was so happy, even I was happy though. And to aisa chal raha tha, to ekdam se hamara shayad finals aane wala tha Miss Sikkim ka, tab mujhe text mila, you know, ki you have been selected for this recruitment, aisa job. I was like, oh god, I was happy. Khush to hota hai aisa, mujhe pehli baar feelings hua. So ha, I was very happy and I told my parents, they were very proud of me. तो मुझे तब मुझे लगा कि यू नो कितना मेरे दोस्त लोग जो हम यू नो फ्रेंड्स हम साथ में ट्राई कर रहे थे, तो उन लोगों को भी नहीं हुआ, तो इतना बुरा लगा कि तब मुझे फील हुआ कि जो इच्छा क्यों ऐसा कर रहे हो, यू नो इस जॉब के लिए लोग इतना फाइट कर रहे, इतना प्रिपेयर कर रहे, तो तुम्हें तो फर्स्ट अटेम्प्ट पे ही मिला, तो इतना अपने आप आई वॉज वेरी इम्प्रेस्ड ऑफ माई सेल्फ. आई जस्ट डैम माई सोल्जर, यू नो इच्छा यू डीड इट. एंड देन तब से सचा, लेकिन मॉडलिंग फील्ड देयर वाज ऑलवेज यू नो इन माई हार्ट, वो मॉडलिंग फील्ड के वो जो भी प्यार था, जो भी रिस्पेक्ट था, जो भी मेरा यू नो पैशन ड्रीम था मॉडलिंग फील्ड के लिए, वो हमेशा से था. आई नेवर फॉरगॉट, आई कभी भी मैं चाहे वो ट्रेनिंग पे जाऊँ, चाहे वो मुझे पनिशमेंट इतना मिला मुझे ट्रेनिंग पे, किसी भी टाइप पे मैंने नहीं भूला मॉडलिंग पर. तो हाँ, देन आफ्टर मैं 14 मंथ्स के लिए
ट्रेनिंग चली गई थी, इतना टफ था मेरे लिए, क्योंकि जो एनवायरनमेंट में पहले जाके आई थी उससे एकदम डिफरेंट था। यहाँ किसी लड़की के साथ बात नहीं करना है, शूलेसेस भी डिसिप्लिन एकदम स्ट्रेट, बाल वाल ऐसा जो मैंने कॉलर किया है ऐसा नहीं चाहिए, बाहर निकला हुआ है ऐसा भी नहीं चाहिए, नो स्निप्स, एकदम ड्रेस में आयरन एकदम ज्यादा एकदम दूर से ही देखना चाहिए, ऐसा कुछ था डिसिप्लिन फोर्स। टाइम, रेस्पेक्ट, यू नो सीनियर्स को कैसे ग्रीट करना है सब, इतना मुझे तो इतना घुटन होता था पहले पहले, क्योंकि पहली बार ऐसा कर रही थी। तो बाद बाद में मुझे मेरा ट्रेनिंग सेशन सिक्किम पुलिस के ट्रेनिंग सेशन ने भी मुझे इतना कुछ सिखाया, यू नो कि नेवर गिव अप वाला कॉन्फिडेंस वो वहीं से आया मेरा। तो टाइम, रेस्पेक्ट, वैल्यू, वैल्यू द सीनियर्स, वैल्यू द टाइम, वैल्यू योर लाइफ, स्ट्रेंथ, मेंटली तो फिट वो लोग मुझे बनाते थे, फिजिकली भी बनाते थे, तो ये सब सिखाया मुझे। तो अभी भी वो दोज थिंग्स यू नो मेरे अभी लाइफ में भी इम्प्लीमेंट हो रहा है, तो ऐसा कुछ सब रिलेटेबल है, तो सब हाँ वैसा था। Eksha, tell me, the department, your department, police department, how cooperative they were when you told them, are you participating in a contest, modeling contest? Unke taraf se kitna support mila? To pehle to kyunki Sikkim se pehle Manila pradan gayi thi, lekin hamare department aisa koi police wala pehli baar gaya tha. तो मेरे ऑफिसर्स को नहीं पता था कि ये कितना बड़ा प्लेटफॉर्म है, ये एमटीवी कितना बड़ा चैनल है, तो मैंने उन लोगों को, क्योंकि ऐसा होता है हमारा ईयरली लीव होता है, तो मैंने पहले तो मेरा वो लीव सब मेरा अभी सिर्फ 15 days ही अभी बचा है, तो मैंने अपना लीव सब यूज किया। तो मैंने सर को बोला कि मैंने ऐसा ऐसा शॉर्ट लिस्ट हुई हूँ, तो मुझे इस शो पे जाना है जो मैं पहले से ही देखती हूँ, तो आई ऑलवेज वॉन्टेड टू बी द पार्ट ऑफ दिस शो सर, इट्स माई ड्रीम, ऐसा बोला। तो मैंने पूरा एप्लीकेशन थ्रू द प्रॉपर चैनल जाना पड़ता है, तो मैं सर ऐसे प्रॉपर चैनल से ही गई थी। तो मेरा सीनियर ऑफिसर मुझे अभी भी पता है, सर ने मुझे बोला कि हाँ यू आर डूइंग वेरी ग्रेट, दो उनको नहीं पता है ये मॉडलिंग फील्ड ये एमटीवी ये शो कितना बड़ा है, लेकिन फिर भी उन लोगों ने बोला कि तुम अपना ड्रीम फॉलो कर रहे हो तो वही सबसे बड़ा है, तो ग्रेट, यू आर डूइंग ग्रेट। तो उन लोगों ने मुझे ऐसा सपोर्ट किया। तो ऐसा होता है सिक्किम पुलिस में, इट्स नॉट इम्पॉर्टेंट दैट यू हैव टू बी एनग्रॉस्ड विद योर ड्यूटी एंड फिजिकल एक्टिविटीज, राइट? सो उन लोगों को भी ऐसा है कि सिर्फ स्पोर्ट्स में ही नहीं, लेकिन इफ यू नो एनी ऑफ द पुलिस पर्सनल वांट टू अकॉम्प्लिश देयर ड्रीम, चाहे वो मॉडलिंग हो, चाहे वो डांसिंग पे हो, तो ड्रीम है तो सब हाँ दे आर वेरी सपोर्टिव अगर ड्रीम पे बात आता है तो। तो अभी जब मैं वहां जाके आई, नो वन वाज एक्सपेक्टिंग दिस रिएक्शंस फ्रॉम ऑल द पीपल फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड, राइट, ऑल ओवर द इंडिया। सो सर वाज लाइक, इच्छा मुझे इतना फेलिसिटेट भी किया, तो सर ने भी बोला कि मैंने तो अरे इतना नहीं सोच रहा था कि तुम इतना बड़े प्लेटफॉर्म पे जा रहे हो, क्योंकि उन लोगों को नहीं पता। मेरा डॉटर इन लॉ भी मुझे कह रहा था कि आपके आपके डिपार्टमेंट से कोई गया है, तब मुझे मैंने न्यूज़पेपर लोकल न्यूज़पेपर में देखा कि तुम इतना अच्छा कर रही हूँ, तो उस टाइम से और भी सपोर्ट करने लगे हर एक चीज में, जैसे कि मैं अभी भी शूट कर रही हूँ तो उसमें भी सपोर्टिव है, टाइम भी सपोर्टिव है, हॉलीडे जो भी मेरा लीव होता है उसमें भी सपोर्टिव है, सब मैं अभी सपोर्ट कर रही हूँ वो लोग। सबकी जर्नी में बहुत सारे अप्स एंड डाउन्स होते हैं इक्षा, स्पेशली व्हेन यू बिलोंग टू अ स्मॉल सिटी और अ प्लेस एंड यू एस्पायर बिग ड्रीम्स, नॉट एवरीवन इज वेलकमिंग ऑफ योर ड्रीम्स और हमेशा सपोर्ट नहीं मिलता, देयर आर लॉट ऑफ क्रिटिसिज्म्स आल्सो, अरे ये देखो मॉडल बनने चली है, अरे ये देखो इसको हीरोइन बनना है, अरे ये देखो इसको पायलट बनना है, देयर आर पीपल हु यू नो ट्राई टू पुल यू डाउन। Have you ever come across any situations और अगर ऐसा हुआ है आपके साथ, क्या criticisms आपको मिले हैं और आपने उनको कैसे overcome किया?
क्रिटिसिज्म पुलिस मेरा जो भी प्रोफेशनल है उसमें तो नहीं मिला है, लेकिन जब मैंने मेरे अपने कलीग्स को बताया था कि यू नो दैट मैं मॉडल बनने जा रही हूँ अभी जा रही हूँ, तो पता नहीं वो लोग पॉजिटिव वे या नेगेटिव वे में मुझसे बात कर रहे थे. दे वर वॉकिंग यू नो वो रैंप पे चढ़ने का एक्टिंग कर रहे थे कि तुम ऐसे ऐसे चलोगे. मे बी दैट्स इन अ पॉजिटिव वे, तो मैंने उस टाइप से लिया कि हाँ थैंक यू आई विल बी वॉकिंग लाइक दिस, मैं इससे भी अच्छा करूंगी. तो दे यूज़ टू लाफ एंड मेरा फ्रेंड्स लोग तो सब सपोर्टिव थे, लेकिन एक दो सीनियर्स हाँ, तो पता नहीं वो शायद पॉजिटिव वे में कह रहे होंगे. तो ऐसा इतना क्रिटिसिज्म तो नहीं मिला, एवरीवन वाज सपोर्टिव. मेरा पेरेंट्स भी बहुत सपोर्टिव थे बचपन से लेके, जो भी करना चाहती थी चाहे वो डांसिंग था, बॉक्सिंग था, राइडिंग था, मॉडलिंग था, सब ने सपोर्टिव वे. तो एक बार मुझे ऐसा डीएम आया कि यू नो रिसेंटली कि यू आर वेरी अगली. तो आई वॉज लाइक ओके फाइन. आई वॉज लाइक आई डोंट नो उसने क्या सोच के ये बताया मुझे दैट आई एम वेरी अगली. शायद वो मेरे चेहरे को देखकर बता रहा होगा, लेकिन जो मैं काम करती हूँ, आई सर्व पीपल, आई लव सर्विंग पीपल, यू नो आई थिंक दैट दैट्स अ वेरी ब्यूटिफुल थिंग फॉर मी एंड दैट मेक्स मी मोर ब्यूटिफुल. वेदर आई एम ब्यूटिफुल फ्रॉम आउटसाइड, आई डोंट नो आई एम ब्यूटिफुल फ्रॉम आउटसाइड और नॉट, एब्सोल्युटली यू नो द वर्क दैट आई एम डूइंग, पीपल आर लविंग मी, आई एम सर्विंग पीपल, यू नो I'm giving my 24 hours to the public. I'm serving. I love my nation. I love my state. So, जो भी मैं काम कर रही हूँ, it's very beautiful for me. So, वो अगर वो देखेगा, तो मैं उसे यही कहना चाहूँगी कि मुझसे भी खूबसूरत मेरा काम है. So, I love my work. My work is more beautiful than me. So, social media पे एक बार ऐसा आया था. Yeah, please. हाँ, ऐसा आया था. And ऐसा एक ऐसा आया था कि you know police, I'm a cop. मुझे इतना नेगेटिविटी नहीं मिलता है, लेकिन 100% में से लाइक यू नो 2% ऐसा है जो मुझे कुछ कुछ बोल देता है. तो एक ने मुझे ऐसा बोला कि तुम एक कॉप हो तो एकदम डिसिप्लिन के साथ रहना पड़ता है कॉप, लेकिन तुम समटाइम्स वी हैव टू वेयर रिवीलिंग ड्रेसेस एंड ऑल राइट इन फ्रंट ऑफ ऑल द पीपल. तो उसने मुझे बोला कि ऐसा नहीं होना चाहिए, तुम ऐसा फोर्स में हो, तुम ऐसा क्यों कर रही हो कि तुम्हें ऐसा. शायद उसका मीनिंग ऐसा ही था क्योंकि उसने हिंदी पे लिखा था, तो जज कर रहे थे वो आपको, ऐसा ही समझ रहा है कि यू नो बीइंग अ कॉप हाँ वो मुझे जज कर रही थी कि कैसा कपड़े पहनती हूँ. समटाइम्स आई हैव टू वेयर यू नो रिवीलिंग ड्रेसेस, आई लव रिवीलिंग ड्रेसेस, मैं पहन सकती हूँ, आई एम कॉन्फिडेंट इन इट. लेकिन उसको लगा होगा शायद कुछ है, तो हाँ वो ऐसा बोल रहा था, लेकिन मुझे मैंने उसको रिप्लाई भी नहीं किया क्योंकि मुझे पता है दैट आई एम कंफर्टेबल इन इट एंड मुझे पता है कि मेरा मैं कौन हूँ. स्पेशली आई एम अ कॉप, आई नो दैट एंड आई आल्सो नो दैट आई एम अ मॉडल, सो आई कैन बैलेंस. या बट कभी रिलेटिव्स या कभी किसी यू नो आस पड़ोस के लोगों ने, नेबर्स ने या किसी ने यू नो फ्रॉम योर लोकेलिटी किसी ने कभी आपके पेरेंट्स को टॉन्ट करने की कोशिश की हो या आपको टॉन्ट करने की कोशिश की हो कि यू नो यू आर इन सच अ रिस्पेक्टेड जॉब, व्हाई आर यू डूइंग दिस मॉडलिंग एंड ऑल, यू नो इट्स नॉट मेड फॉर यू, ऐसा कभी किसी ने कुछ बोलने की कोशिश की? ऐसा कुछ तो मेरे पेरेंट्स ने भी फेस नहीं किया क्योंकि मैं बचपन से आई वॉज वेरी स्मार्ट एंड आई वॉज वेरी इंटेलिजेंट, चाहे वो स्टडीज पे हो मैं अच्छी थी. तो पापा माई पेरेंट्स वेर ऑलवेज प्राउड ऑफ मी एंड स्पोर्ट्स में भी मैं अच्छी कर रही थी, आई वॉज अ नेशनल प्लेयर, तो आई एम अ राइडर ऑल्सो. तो बाद में मॉम डैड को पता चला, तो एवरी वन वॉज वेरी सपोर्टिव. मुझे कुछ ऐसा नेगेटिविटी फील करने का नहीं मौका मिला, अभी अभी थोड़ा थोड़ा मिल रहा है, तो पहले ऐसा कुछ नहीं था. And what was your reaction when you met Milind Soman, when you met Malaika and Anusha? What was your reaction? Because aap aur hum hamesha inko TV pe dekhte hain, to aapka kya reaction tha jab aap unko mile? मैं तो इतना नर्वस थी उस टाइम पे जब मैं रैम करके हमारा फर्स्ट मीट एंड ग्रीट का जो राउंड था, तो आई वाज सो नर्वस. मुझे अभी भी पता है मैं हील्स पहनी हुई थी, मेरा वो स्वेट के वजह से ऐसा स्लिप हो रहा था. मैं इतना नर्वस थी कि मेरा वॉइस भी नहीं निकल रहा था खुले तरीके से, क्योंकि मैं तो पहली बार इतना बड़े सेलिब्रिटी यू नो कभी नहीं देखा था. तो अचानक से इतना बड़ा बड़ा सेलिब्रिटीज आके जजेस लोग के सामने, तो मैं पूरा नर्वस हो गई थी. तो मैं भूल गई, मेरे अपना एज भी बताने से मैं भूल गई थी क्योंकि आई वॉज दैट you know nervous. So I was very happy,
it was like I never dreamt that, you know, I'll be meeting Milan sir, I'll be meeting Malaika, Anusha ma'am someday. So ऐसा कुछ सोचा ही नहीं था, तो अचानक से हुआ, तो I just accepted with a huge hug. Then सब अच्छे थे, I loved it. It was अभी भी सोचती हूँ तो cause I just want to repeat, you know, I just want to go back in that time, in those days. And how has been your journey, overall journey on this show? You know, your interaction with other girls, you know, you all girls are from different walks of life, you know, from different cities, different places, you know, mixing with them, you know, sharing each other's culture and, you know, talking with each other. Wo experience kaisa raha hai? So wo experience bahut acha tha kyunki, you know, sab log different states se aaye the, hum sab log itna like एक तो बात सब लोग एजेंसी के साथ काम कर रहे था, तो उसकी वजह से मैं बहुत ज्यादा नर्वस थी क्योंकि इससे पूछती हूँ तो वो भी एजेंसी में काम कर रही, इससे पूछती तो वो भी एजेंसी, किसी ने कैटरीना कैफ से का साथ शूट किया है, तो किसी ने अच्छा अच्छा वीडियो शूट, कोई एक्ट्रेस, कोई मिस अरुणाचल, तो आई वॉज लाइक उसकी वजह से हमें बहुत लो फील कर रही थी पहला दिन में. So I was like very scared. So I told myself that you are so far, so scared to come. So I motivated myself a lot. So yes, we were like Roshni, me, Muna, Diksha, like we used to jam up together, we used to hang out together. We were very good friends. The other people like Jayashree, Swapna, were very good. लेकिन जो कॉन्फर्ट जोन जो या मेरे फ्रेंड्स के साथ मिला था, तो हाँ आई वाज क्वाइट यू नो अटैच विद देम. तो कंपटीशन बहुत टफ था टू बी वेरी ऑनेस्ट, क्योंकि ईच एंड एवरी वन ऑफ देम वर वेरी गुड, दे वर एक्सेप्शनल. तो अपने अपने फील्ड में यू नो रोशनी सी इज अ वेरी photogenic person. Swapna, she's so cute, she has so commercial face. Uska acha hota tha. Diksha bhi wo pehle kaam kar chuki thi. So I was the only one jiske paas kuch experience nahi tha. So uske wajah se thoda nahi, bahut scared thi main. Lekin you know, dheere se mera acha hota chala gaya. So I was like quite confident ki haan, experience chahiye. Lekin is field mein agar you give your 110%, so that hard work will pay you. So aisa kuch tha. I was very scared for my first mother. And now what do you aspire in future? Aapko modeling karna tha, aap model ban gaye ho, aap acche ek itne bade reality show mein ho, but any dreams, you know, any favorite actor jinke sath aapko kaam karna hai kabhi, you want to share the platform with, ya kuch aisa bada dream that you still want to, you know, that you still aspire? वैसा तो एक्टिंग तो आई नॉट दैट इंटरेस्टेड, लेकिन अब मतलब फेवरेट एक्टर, जैसे मुझे इतना बड़ा प्लेटफॉर्म मिला है, आई ऑलवेज वांटेड टू बी अ मॉडल. सो अभी आई एम गेटिंग शूट्स ऑल्सो, अच्छा प्रोजेक्ट्स भी मिला है, तो आई फील माई सेल्फ एज अ मॉडल एंड आई एम वेरी प्राउड दैट यू नो आई मेड माई सेल्फ अ मॉडल. सो अभी मेरा अभी पता नहीं वो शायद इतना बड़ा ड्रीम होगा, लेकिन मुझे शाहिद कपूर से मिलना है, काश मैं उसके साथ मिल पाती, उसके साथ ही ना थोड़ा डांस कर पाती. आई जस्ट लव हिम, मैं पहले उसका पहला मूवी चुप चुप के, तब से मैं शाहिद कपूर की फैन हुई हूँ. तो आई जस्ट लव हिम लॉट, काश मैं उसके साथ एक बार मिल पाती तो यू नो मेरा लाइफ में सब पूरा होता. So I think that I made myself a model, I made myself a cop, and I guess that I made myself a successful lady. Till now, till the date. Yeah, yeah, right. Thank you so much, Eksha, and I hope ki aap Shahid Kapoor ke saath jo milne ka aapka dream hai, wo bahut jaldi pura ho, and you achieve much more things in life, jo bhi aap aspire kare. Thanks a lot. It was pleasure talking to you. Thank you so much. Thank you. Thanks. Take care. Bye. Thanks.